खांसी की दवाई का सबसे बड़ा सच जानिए इस वीडियो के अंदर। दोस्तों, दो टाइप की खांसी होती है, यानी कि दो टाइप के कॉफ होते हैं। एक होता है वेट कॉफ, दूसरा होता है ड्राई कॉफ। यदि आपको ड्राई कॉफ है, यानी आपको ड्राई खांसी आ रही है, तो मार्केट में से आपको दवाई ढूंढनी है जिसका नाम है डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन। और यदि आपको वेट कॉफ हो तो उसकी दवाई आपको ढूंढनी है ग्वाइफेनेसिन। ये लेबल्स दोनों आप मेक श्योर कीजिएगा, क्योंकि कई सारे कॉम्बिनेशन होते हैं जिसमें दोनों दवाई डाली है। एक आप लॉजिकली सोचिए कि ड्राई कॉफ यानी कि कॉफ को, खांसी को बंद करने की दवाई डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन आप लेते हो, और दूसरी है ग्वाइफेनेसिन जो एक एक्सपेक्टोरेंट है। जब आपको वेट खांसी आती है तो जो कॉफ जमा है आपके लंग्स के अंदर उसको बाहर निकालना है, तो बाहर निकालने के लिए ग्वाइफेनेसिन यूज होती है। तो दोनों दवाई का जब कॉम्बिनेशन होता है तो एक खांसी बंद करती है और दूसरी निकालने का ट्राई करती है, तो इट डजंट वर्क आउट। सो मार्केट में कई सारे कॉम्बिनेशन है, तो ऑलवेज मेक श्योर कि आप सही कॉम्बिनेशन चूज करें। ऐसी और भी टिप्स पाने के लिए हमारी विदेशी देसी चैनल को आज ही फॉलो कीजिए। धन्यवाद।